नेक्स्ट जान मुश्किल नहीं नहीं, एक मिनट दोबारा सुन। एक मिनट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू अ ब्रांड न्यू व्लॉग। उम्मीद करता हूँ आप लोग अल्लाह ताला के करम और फजल के साथ ठीक हो। थे पिज़्ज़ा खाए यहाँ, मेरे को खाया भी जी, कर खाया। दे। अच्छा खाया, मैं खा फिलहाल खा ठीक है, लेंगे। बस मुझ दो। उम्मीद करता हूँ आप लोग अल्लाह ताला के करम और फजल के साथ ठीक होंगे। जल्दी से करें हमारी वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को अच्छा सा कमेंट करें ताकि आने वाली सारी न्यू अपडेट सबसे पहले आप तक आ सके। बकवास करता मेरा सिगरेट। अच्छा जी, अभी जो है ना आज का जो मजेदार सा चैलेंज है, मजेदार सा चैलेंज जैसा कि आप लोगों को पता है टिकटॉक पर आजकल वायरल वीडियो जा रही है कि वो फोटो बनाते हैं और जिस बंदे में जो आएगा जी बेटे किथे हो नहीं पिया ते मैं किथे शूट करना, तो तू दूसरी बैच कर ली 2 in 1 है फिर। मैं ही ले लाना। हाँ अच्छा जी, इस तरह होगा हम लोग ना कर सकते तुझे सिर्फ कॉपियां, तू फिर को जोड़ कर सकता है। मैं लास्ट बोलना बोल, फिर तू केला खा जाना। बोल का रोजे में ना इसने मेरे साथ बदतमीजी की है तो इसका रोजा टूट गया था क्योंकि इसने केला खा लिया था। अच्छा अभी बात यह है कि अभी जो है हम लोग फोटो बनाएंगे, जिस बंदे की फोटो बनाएंगे उसके ऊपर देखेंगे भाई साहब क्या आता है। मैडी बना गया फिर तो अभी देखते हैं भाई साहब क्या। अच्छा जी, अभी जो है ना अपना चैलेंज स्टार्ट करते हैं। सबसे हमारे पास बंदे हैं जी हवा साहब की आए था, फिर एक ये बंदा है और एक आन तो बंदे सारे होंगे थोड़े। आ जाओ पता किया था टोपी नियत कोटी। आप साहब की चल रही हो, एक क्या बोलता है, एक श्याम है, एक ये है और एक मैं हूं। अब देख आओ चुप नहीं भाई करता, तू भी मेरे भाई तू आ गया। अच्छा अभी जो है ना अपने चैनल को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं भाई साहब क्या होता है। दाढ़ी देखिए, जो भी चीज आएगी भाई साहब जेन्युइन अपलोड होनी है, जेन्युइन चीज अपलोड होगी, जेन्युइन चीज अपलोड होनी है, ठीक है। नहीं भाई ओए कुछ नहीं होता, मुसीबत मरना तो ही हाँ ठीक है भाई साहब, जो भी आ रहा है अपलोड हो जाना ओ कोई नहीं होता है, पहले तेरी खींचनी है, ठीक है ना साहब, जी भी चीज अपलोड होनी है। ओके ओके होगा। अभी जी स्टार्ट करते हैं अपने चैलेंज को और फिर देखते हैं भाई साहब क्या माहौल बनता है। डर भी लग रहा है, मजा भी आ रहा है, सस्पेंस भी है, सारा मिक्स है काम। अभी देखते हैं भाई साहब क्या बनता है सीन। चलो टिकटॉक ऑन कर, उन्होंने पीछे डाला है और टिकटॉक ऑन कर है, टिकटॉक ऑन कर टिकटॉक जी भाई। मैं बर्गर लेके आने वाला। अच्छा बर्गर ले आने आ टिकटॉक ऑन टिकटॉक। चलो जी सबसे पहले आ जाओ जी, चलो जी सिक्का चला चलो। बोतल में पी के आया। चलो श्याम पे करो आप नेक्स्ट। चलो कहानी है। अच्छा चलो काल भाई की अच्छी सी, चलो ऐसा करो, ऐसे ठीक है। तो पहले वाला था, पहले क्या आया था? पहले भी यही आया, पहले सही आया था। जुत्ती चोर, जुत्ती चोर मतलब मस्जिद से जो जूतियां चोरी होती है ये श्याम से उठाता है। बोतल पिला दो, जुत्ती चोर और बनावा इधर आ जा। चलो जी चलो चलो चल चलो। बेलचे में मुंह वाला बस चलो यार। ਤੁਹਾਡੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਦੀ ਵੀ ਮਾੜੀ ਚੰਗੀ ਲੱਭਦੀ ਹੈ ਨਾ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਨਹੀਂ ਉਹ अब तो प्यार ही होता। चल 1 2 3 एंड फोर्थ बंदा है। हाँ चलो चलो 4।
मैं दुआई मांगना था बूढ़ा है चुप कर जो भाई आ जा नेट ही रोक गया नेट उतला कनेक्ट हो है ना वाबड़ा जब काम करता है पता लगता है वाबड़ा जब काम करता है पता लगता है ਤੁਸੀਂ ਇੰਨੇ ਸਰਮਾਏ ਵਾਲੇ ਹੁੰਦੇ 2 ਸਾਲ ਪਹਿਲਾਂ 10 GB ਵਾਲਾ ਨੈਟ ਲਵਾ ਲਿਆ और शर्माया हूं ना आया चलो आ गया जे दोबारा ਦੁਬਾਰਾ ਯਾਰ ਹੁਣ ਬਹਿ ਜਾਣਾ तरह के पोस्ट दे ले सब तो मनूस है बंदा ਇਹਦਾ ਆਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪਿਆ आ गया जी आगे कोई ना अब्दुल मान को टट्टी आ रही है तो बात आज तक ही करना चलो नेक्स्ट एक और इसको बस बस चलो भाई मुस्लिम आ मुस्लिम जाओ कौन नहीं होती चलो जी ਮੈਂ ਉਸ ਦਾਦੇ ਦਾ ਪੋਤਾ ਵਾਂ ਮਿੱਤਰਾ लगता है ਪੂਰੇ ਪਿੰਡ ਚੋਂ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕੋਈ आए मलका का नाम रोशन किया मुस्लिम ने हैं तो मैं भी नाम रोशन कर दूंगा तेरा चबल ही आया सारे आज फिर आ जाने चलो तू पीछे होए फिर जिगरी आ करो चलो ना लिया मेरा बनाओ मैं दिहाड़ी गया मैं फिर मैं कहा तू अच्छा जब आप लोग का हीरो आ गया अब देखते हैं क्या बनता है चलो जी ऐसे लग रहा है जैसे कि छपी आ गई है क्या लाला रोजाना एक गोल जी में नाना है तू जान मुश्किल ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਵਾਰ ਦੁਬਾਰਾ ਸੁਣਾਂਗੇ ਮੁੰਡਾ ਪਸੰਦ ਆ ਜਿਹੜਾ ਨਾਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ ਨਾ ਲਿਆ ਕਰ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਮਿੰਟ ਇੱਕ ਮਿੰਟ अबू रह गया बुलाओ बुलाओ अच्छा जी बताओ भाई फनी थे कि नहीं काफी फनी आया जो मुस्लिम की इज्जत रखी है हो गया इसका सबसे पहले हुआ है खैर जी बताओ मजा आया कि नहीं इस तरह रोजाना रेगुलर कंटेंट आने चाहिए तो इसकी लाइक कर लो सब्सक्राइब कर लो अच्छा कंटेंट दिया किसने इको ही है ना फिर और कमेंट करके बताएं किसका सबसे ज्यादा फनी था हाँ किसका किसका सबसे फनी था और लाइक लाजमी करना कमेंट लाजमी करना सब्सक्राइब लाजमी करना आज के लिए बस इतना ही बाकी नहीं अलग नई वीडियो नए अपडेट तक फिर आप सबके सामने आ जाऊंगे तब तक के लिए अल्लाह हाफिज मार दिया तो मुझे ही कह भैया मार अमदा से अनिता मिनट सेंड कर दे